नमस्कार दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नोब्लॉक ड्रॉप के बारे में। नोब्लॉक ड्रॉप जिसके क्या कंपोजिशन है, ये इसके यूज़ क्या है, ये किस बीमारी में सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है और इसका डोज क्या है और कितने साल के बच्चों में ये काफ़ी कारगर है और साथ में ये हमारे बॉडी में किस तरह से काम करता है, ये सारा जानकारी आज की इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ। सबसे पहले समझेंगे जो नोब्लॉक ड्रॉप है ये होता क्या है। नोब्लॉक ड्रॉप ये एक तरह के क्लास ऑफ मेडिकेशन से बिलोंग करता है जिसका हम लोग इस्तेमाल कॉफ या कोल्ड मेडिकेशन के रूप में करते हैं, जिसमें हमें कुछ सिम्टम देखने को मिलता है जैसे कॉमन कोल्ड हुआ, कुछ एलर्जी हुआ, एलर्जी में जैसे स्नीजिंग, नाक से पानी आना, फीवर होना, हेडेक होना, बॉडी में पेन होना, नाक का जम जाना, आँख से पानी आना, ये सारी समस्याओं में छोटे बच्चों में यदि हो रही है तो उस समस्या में हम इसका इस्तेमाल करते हैं। ये जो कॉमन कोल्ड होता है एक तरह का रेस्पिरेटरी इलनेस को इफ़ेक्ट करता है, जिसकी वजह से इस रेस्पिरेटरी इलनेस को जो इफ़ेक्ट करता है, वो जो वायरस होता है उस वायरस को हम लोग बोलते हैं राइनो वायरस। तो राइनो वायरस की वजह से ये सारे सिम्टम हमें देखने को मिलता है और ये एलर्जी हवाओं में ड्रॉपलेट्स की वजह से ये फैलते हैं। ये सारी जानकारी थी नोब्लॉक ड्रॉप 15 ml के बारे में। अब समझेंगे कि ये जो नोब्लॉक ड्रॉप है इसमें हमें 3 कंपोजिशन देखने को मिलता है। जो पहला कंपोजिशन देखने को मिलता है वो होता है पैरासीटामोल, सेकंड होता है फिनाइलेफ्रिन और थर्ड होता है क्लोरोफेनेरामाइन। अब वन बाय वन ये तीनों के फंक्शन को समझेंगे और ये हमारे बॉडी में किस तरह से काम करता है ये भी समझेंगे। पैरासीटामोल ये एक तरह का माइल्ड एनाल्जेसिक है और एंटीपायरेटिक है, मतलब दर्द और बुखार मतलब टेम्परेचर को कम करने में ये काफ़ी कारगर होता है। वहीं दूसरी तरफ फिनाइलेफ्रिन फिनाइलेफ्रिन एक तरह का डीकंजेस्टेंट है। नाक जब जम जाता है तो उस समस्या में फिनाइलेफ्रिन नाक में जो ब्लड वेसल होता है, ब्लड वेसल को श्रिंक करता है, जिसकी वजह से जो कंजेशन हुआ रहता है वो हट जाता है और उसे हम लोग बोलते हैं डीकंजेशन। अब हम समझेंगे लास्ट कंपोजिशन क्लोरोफेनेरामाइन। क्लोरोफेनेरामाइन एक तरह का एंटी हिस्टामिनिक और एंटी एलर्जिक होता है। अब ये जिस क्लोरोफेनेरामाइन जिस क्लास से बिलोंग करता है उसको तो हम लोग बोलते हैं एंटी हिस्टामिनिक और एंटी एलर्जिक। बात करेंगे ये कैसे काम करता है। ये क्या करता है कि हिस्टामिन के जो एक्शन है उसको ब्लॉक कर देता है, जिसके वजह से जो सब्सटेंस रिस्पॉन्सिबल होते हैं एलर्जिक रिएक्शन के लिए वो क्या करते हैं, वो ब्लॉक हो जाते हैं, जिसकी वजह से हमें एलर्जी से जैसे स्नीजिंग से, नाक से पानी आना, छींक से, आँख से पानी आना, इचिंग से, खुजली से, नेजल कंजेशन से हमें राहत मिलता है। तो ये तीनों कंपोजिशन का फंक्शन हम समझ रखें। अब बात करेंगे और हम ये भी समझ लिए कि हमारे बॉडी में किस तरह से काम करता है। अब जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है साइड इफ़ेक्ट के बारे में समझते हैं। जैसे और सब मेडिकेशन में हमें देखने को मिलता है साइड इफ़ेक्ट सेम वैसा ही है, कोई बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट नहीं है। जैसे ड्राउज़नेस जैसा, नींद जैसा लगेगा, नर्वसनेस जैसा रहता है, थोड़ा सर में हेडेक हो सकता है, डिज़नेस, नींद ज़्यादा आ सकती है, जम्हाई ज़्यादा आ सकती है, ब्लर विजन कभी कभी देखने को मिलता है। तो ये सारा जानकारी था नोब्लॉक ड्रॉप के बारे में। बात करते हैं इस्तेमाल का और ये कैसा देखने में मिलता है। तो हमारे वीडियो का सिर्फ एक ही मकसद होता है कि दवा कोई सा भी हो उसे खोलो और उसे दिखाओ कि ये होता कैसा है। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं कि हम लोग मेडिसिन को अभी खोल रहे हैं, इसमें हमें एक ड्रॉप देखने को मिलता है। इस ड्रॉप का इस्तेमाल हम करते हैं डोज को एडजस्ट करने के लिए। ये डोज जो एडजस्ट करते हैं ये करते हैं आपके डॉक्टर जहां आप दिखा रखें, और ये डिपेंड करता है कि बेबी का ये जो बुखार है या स्नीजिंग है या कुछ भी जिस मेडिकेशन में इसका इस्तेमाल किया जा रहा है उसका कंडीशन क्या है, बच्चा का उम्र क्या है, उसका बॉडी वेट क्या है, ये सारी चीज़ों को ध्यान रखते हुए डोज का एडजस्टमेंट किया जाता है। इसीलिए मैं डोज बताना उचित नहीं समझता हूँ। बात करेंगे ये जो ड्रॉप है ये दिखता कैसा है। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं कि सबसे पहले आपको ड्रॉप की रॉड को थोड़ा सा आगे की तरफ पुश खींचना है। उसके बाद इस ड्रॉप को आपको उस शीशी में डालना है। जैसे ही आप डालेंगे तो उसका जो ड्रॉप है वो इस ड्रॉप में भर जाता है
उसके बाद आप इसका इस्तेमाल, ये जो ड्रॉप है उस पर स्केल बनाया हुआ है कि 1 ml 2 ml 3 ml इसके स्केल पे बनाया हुआ है। इसका इस्तेमाल आप इस तरह से करते हैं। तो ये सारा जानकारी था कि कैसे आपको इस्तेमाल करना है, इसका साइड इफ़ेक्ट क्या है, बॉडी में काम कैसे करता है और इसके मेन कंपोजिशन क्या है। अब इससे भी ज़्यादा यदि आप जानकारी चाहते हैं, कमेंट सेक्शन में अपना सजेशन दे सकते हैं। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं कि इसे किस तरह से जाता है, इसका जो कलर है थोड़ा रेड होता है, ठीक है ना। तो ये जानकारी हमें देना इसलिए ज़रूरी होता है कि आपको पता भी चल जाए कि इसका कलर कैसा होता है। यदि इस मेडिसिन के बारे में और भी कुछ आप जानना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में अपना सजेशन दे सकते हैं या नीचे दिए गए नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं। फिर मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई मेडिसिन के साथ, एक नई हेल्थ टिप के साथ।